हे गाइस, नमस्ते, कैम छो। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एडीपी व्लॉग्स। तो आज मैं फिर से आ गया हूँ जयेंद्र के वर्कशॉप पे, जो कि मेटल हेड, जो कि गांधीनगर में है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं रॉयल एनफील्ड के डिफरेंट एग्जॉस्ट साउंड के बारे में, जो कि बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल है। जैसे कि डॉल्फिन है, शार्क है, इंदौरी है, फिर लॉन्ग पंजाब है, शॉर्ट पंजाब है। तो उसी तरह से सभी का हम आज आपको साउंड सुनाएंगे। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपके पास हैंड्स फ्री ज़रूर होना चाहिए, तो ही आप प्योर साउंड का एक्सपीरियंस ले सकोगे। तो जल्दी से अभी हैंड्स फ्री ढूंढ लीजिए। तब तक के लिए मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। तो चलिए शुरू। तो सबसे पहले अभी हम डॉल्फिन साइलेंसर का टेस्ट करेंगे। ये हमारे अंकित भाई है जो हमारी यहाँ पे हेल्प करने वाले हैं। वो राज भाई है, ये ओनर है, और ये हमारा स्मिथ। चलिए। कर कर सेज आवाज। हमारा शार्क। ये हमारा मॉस्टर कटिंग। तो अभी हम ये शॉर्ट बॉटल का करेंगे। ये भी काफ़ी अच्छा साइलेंसर है।
तो ये हमारा गोल्ड स्टार। तो ये हमारा रॉयल एनफील्ड का ओरिजिनल इंदौरी साइलेंसर है। इसका साउंड भी काफ़ी अच्छा है। तो ये भी हमारा इंदौरी साइलेंसर है, लेकिन क्रोम में है, तो ये कंपनी का नहीं है। तो उसका भी साउंड देखते हैं। ये हमारा रॉयल एनफील्ड का ओरिजिनल था और ये कस्टम है, तो इसका भी साउंड सुनाता हूँ मैं आपको। तो ऑलमोस्ट दोनों का साउंड सेम ही था, थोड़ा इसका पीछे से यहाँ से लुक थोड़ा अलग कर दिया है, बाकी परफेक्ट है। तो अभी हमारा ये है लॉन्ग पंजाब। तो ये साइलेंसर वैसे तो लीगल नहीं है, लेकिन कई लोग डलवाते हैं इसको। इसमें बहुत ही ज़्यादा नॉइस होता है। मैं आपको ये भी सुनाता हूँ चालू करके। तो सुना आपने, ये बहुत ही लाउड साइलेंसर है। तो इस पे आपको आरटीओ का चालान मिल सकता है, तो सोच समझ के डलवाइएगा। ओके, निकाल लीजिए। तो ये हमारा वाइल्ड बार कोन शेप वाला साइलेंसर है, तो उसका भी साउंड सुनाता हूँ मैं आपको। स्मिथ जी चालू कीजिए। What's the cost? तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारे पास बहुत सारे साइलेंसर का कलेक्शन है। शॉर्ट बॉटल, लॉन्ग बॉटल, शॉर्ट पंजाब, लॉन्ग पंजाब, डॉल्फिन, शार्क, क्रोम में भी वेराइटीज़ है और ब्लैक कलर में भी आपको अवेलेबल है, आप देख सकते हो। तो मैंने सबका बारी बारी आपको साउंड सुनाया है। तो अगर आप अहमदाबाद और गांधीनगर से हो तो आप यहाँ आ सकते हो मेटल हेड में। तो मैं डिस्क्रिप्शन में उनका एड्रेस और कांटेक्ट पर्सन का नंबर भी दे दूँगा आपको। ये देखो मास्क के बिना बैठा है।
तो अगर मैं प्राइसिंग की बात करूँ तो आपको यहाँ साइलेंसर 6,500 से लेके 10,000 तक के सभी एग्जॉस्ट सिस्टम यहाँ पे अवेलेबल है। थोड़ा क्वालिटी अलग है, मार्केट में 2,500-3,000 वाले भी मिलते हैं। तो आप यहाँ आइए, चेक कीजिए, फिर ले जाइए अगर आपको पसंद आता है तो। और कैसा लगा आज का हमारा ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। अगर हमारी चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, शबा खैर।